तरीके से इसकी पोटली बना लें, बस देखने के पोटली ज़्यादा गर्म ना हो, ये भी नॉर्मल है, ठीक है। एंटीबायोटिक से एलर्जी है। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू द न्यू ब्लॉग। अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो, क्योंकि हम लोग रोज़ वीडियो पोस्ट करते हैं 7 बजे। तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो ताकि वीडियो जल्दी से सबसे पहले तुम लोगों के पास पहुँचे। तो भाई मतलब बीइंग अ हाउसवाइफ एंड कैरिंग अ बेबी, इट्स 24/7 आवर्स जॉब। मतलब ये वो जॉब है जिसमें आपके पास ना कोई ब्रेक है, ना कोई लंच ब्रेक है, ना कोई चाय माय का टाइम होता, कुछ भी नहीं होता। मतलब अगर आप आइंदा किसी ऐसी लड़की से या किसी ऐसी औरत से या अपनी माँ अपनी बहन किसी से बात करें जो मतलब उसका मेरी छोटा बच्चा है, तो प्लीज़ पहले बोलने से पहले सोच लेना। बिकॉज सबको लगता है मतलब इसमें क्या ही मुश्किल है, बच्चा ही तो संभालना है। ब्रो संभाल के तो देखो, पता चले रात को सो नहीं सकते, सुबह नाश्ता नहीं कर सकते, सुबह देर तक आप सो नहीं सकते, रात को आप पूरी नींद नहीं ले सकते। यू हैव टू टेक केयर ऑफ हिम और हर, कि मतलब भाई करना पड़ता है। ठीक है, बाप की औलाद है, लेकिन बहुत मुश्किल होता है। तो खैर इतनी लंबी नहीं करते हैं, बकवास नहीं करते, चुप कर बे कुत्ते। आज की वीडियो का टॉपिक मतलब जहाँ तक मुझे लगता है, एज अ बीइंग टीनेजर मदर, टीनेजर तो नहीं हूँ मैं, 18 साल की बुढ़ी हूँ। खैर बात तो सही है। तो अगर आप फर्स्ट टाइम मॉम है, अक्सर लोगों को कुछ नहीं पता होता, मुझे भी नहीं पता था, बट थैंक्स टू माई फुप्पो, मतलब माई मदर इन लॉ, दे सपोर्ट मी अ लॉट। तो आज मैं तुम लोगों को 2 चीज़ें बताऊंगी। एक तो वो बच्चे के पेट में तकलीफ़ हो जाती है, उसके बारे में तो हम बात करेंगे बाद में, लेकिन अभी जो मेन चीज़ है, अक्सर देखा है अभी ठंड चल रही है तो बच्चों, वो छोटे बच्चे हों या बड़े बच्चे हों, हम न्यू बॉर्न्स को या 2 से 3 महीने बच्चों को या साल तक के बच्चों को ज़्यादा एंटीबायोटिक्स नहीं देते, क्योंकि हमें पता होता है कि हम उनको एंटीबायोटिक्स देंगे तो बच्चे, कभी कभी कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनको एंटीबायोटिक से एलर्जी होती है। मैं अपना बताऊँ तो मुझे बचपन से एंटीबायोटिक से एलर्जी है, तो मैं मेडिसिन खाती हूँ तो मुझे मेडिसिन का कोई ना कोई रिएक्शन लाजमी होता है, मतलब शुरू से मेरी आदत है। तो ये सीन है भाई। आज मैं तुम लोगों को एक सीधी सीधी होम रेमेडी बताऊंगी, वो आप 0 to 5 तक के बच्चों को आराम से कर सकते हैं। तरीके अलग अलग हैं, लेकिन वो एक रेमेडी इतनी कोई अच्छी है, इतनी कोई अच्छी। मैं मुर्तसिम के लिए ट्राई कर ली, बिकॉज मुर्तसिम को भी कुछ दिनों से नज़ला हुआ था। मुर्तसिम सांस लेने में उसको थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई थी और डॉक्टर्स ने बोला कि हम उसको मेडिसिन नहीं दे सकते, बिकॉज अभी बहुत छोटा है। ही इज़ माशाल्लाह 20 days ओल्ड। अभी वो माशाल्लाह मेरा प्यारा लाल 20 दिन का है, माशाल्लाह। तो अभी ये सीन है, मैं तुम लोगों को दिखाऊंगी, मतलब मैं पूरे स्टेप बताऊंगी कि मैंने कैसे बनाया, छोटे बच्चों को कैसे रखते हैं। और अगर मैं तुम्हें बड़े बच्चों का भी बताऊं तो आप वो कर सकते हो आराम से, बड़े बच्चों के लिए भी कर सकते हो, लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं उनको आप जल्द के पास, मतलब जो 20 दिन के 10 दिन के बच्चे होते हैं उनको आप नहीं, मतलब जिस्म के पास ही ला सकते हो, उनके करीब सर के पास मैं रख के बताऊंगी छोटे बच्चों के लिए। और बड़े बच्चों के लिए 1 से 3 महीने के बच्चों के लिए हल्का सा सर के ऊपर ऐसे कर दें, बट रिमेंबर कि पोटली ज़्यादा गर्म ना हो। ठीक है, अगर वो ज़्यादा गर्म होगी तो वो पोटली बनानी कैसे है मैं वो भी तुम लोगों को भी दिखा देती हूँ। वो ज़्यादा गर्म होगी तो बच्चे की जल्द जल सकती है, तो प्लीज़ बी केयरफुल विद दैट, कि अगर आपका हाथ बर्दाश्त कर पा रहा है तो थोड़ा सा आपको पता होगा कि बच्चा आपका कितना बर्दाश्त कर सकता है। ये, और अगर आप जो 3 महीने के जो बाद के बच्चे होते हैं, 3 से साल तक के बच्चे, उनके आप सीने पे रख के सिकाई करें, बट रिमेंबर कि आप डायरेक्ट जल्द पर रख के सिकाई ना करें। मतलब जो बच्चे ने शर्ट पहनी है, टी शर्ट पहनी है, उसके ऊपर रख के कि बच्चे को बस हल्की सी गर्माइश लगे, उसकी डायरेक्ट स्किन पे नहीं लगाना है। ओके गाइस, तो अब हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, आ जाओ यार। इसके लिए सबसे पहले तो हमको चाहिए अजवाइन और ये लहसुन। ठीक है, इससे एक लहसुन को ऐसे अच्छे से काट लो, और ये डेढ़ से 2 चमचा आप इसको अजवाइन को भी ले लें। ऐसे
वैसे ही ऐसे नॉन स्टिक पैन ना भी हो तो मतलब कोई भी नॉर्मल पैन ले लो। मैंने नॉन स्टिक इसलिए लिया बिकॉज ये छोटा है और मेरे पास सामान भी इतना ही है। तो गैस को ऑन कर देंगे। ये छोटा है ना तो ये थोड़ा सा वो करता है। अब हम इस सब चीज़ों को इसके अंदर डाल देंगे ऐसे। अब इसको धुआं आने तक इतना पका लेंगे कि जब तक धुआं ना आ जाए। और एक चीज़ ख़ास ख्याल रखिएगा इसके अंदर कि ये जले नहीं, बस ये जले नहीं। मतलब ये ब्राउन हो जाए कि इसमें थोड़ा सा धुआं आना शुरू हो जाए, बट ये जले नहीं। ये हो रहा है, इसमें वो होना शुरू हो गया। अब हम इसको छोटा आप तो कोई दूसरा पैन भी ले सकते हो, मतलब जो आपके साइज में। गैस को थोड़ा सा स्लो कर लो, मतलब इतना कि मतलब ज़्यादा स्लो नहीं, क्योंकि अगर ये स्मेल आना शुरू हो रही है। हम और अच्छे से बनाएंगे अभी। ये हो गया। कोई मलमल का कपड़ा, ठीक है, ऐसा कोई भी मलमल का कपड़ा आप ले लें, ठीक है। इसको ऐसे कर लें, ठीक है, सारा इसके अंदर आइए। इस तरीके से इसकी पोटली बना लें, बस देख लें कि पोटली ज़्यादा गर्म ना हो, ये भी नॉर्मल है, ठीक है। तो ये जो पोटली हमने बनाई थी, ये इस पोटली को अगर बच्चा ऐसा है तो हम उसको ऐसे इसके पास, सर के पास रख देंगे बस, ठीक है, ऐसे, ताकि उसके ना सांस में खुशबू जाती रहे। अगर ये मेरी बहन नहीं होती, मैं तो गई थी बॉस काम से। इसके पास तो इतना सुकून से रहता है कि बस दुश्मनी तो इस भाई को बस मुझसे है। मैं सोचा मैं दुश्मनी बस तुझसे। ये देखो कैसे लेटा, इसको ऐसे मज़े के झूले भी तो देती है। अलाइन तो तुमको भी चाय चाहिए और इसको इसकी दवाई चाहिए। ओके नेक्स्ट। गाइस सब बीमार पड़ गए क्योंकि हम कराची में रहते हैं, तो आप लोग को बताने की ज़रूरत तो है नहीं। ये केटल हम उतार लें ताकि हम पहले से मुर्तसिम के लिए पानी गर्म कर लें और जो है ना थोड़ा सा वो हो जाए। तो भाई चलो आ जाओ। पानी हो रहा है गर्म, जब तक हम वो निकाल लेते हैं। तो अगर बच्चों को देखा अक्सर पेट ख़राब हो जाता है, पेट में दर्द हो जाता है, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा ही कॉमन बात है। अगर घुट्टी से और मतलब कुछ लोग वाटर भी देते हैं कि उससे भी ठीक ना हो, तो उसके लिए आप लोगों को चाहिए, अगर इसकी भी रेसिपी चाहिए हो तो प्लीज़ डू लेट मी नो। ये मेरी ही रेसिपी नहीं है, आई वुडंट लाई, ये मेरा नहीं है, एक ये बहुत छोटा है। और अगर आपके बच्चे मतलब बड़े हो ना, मतलब साल तक के, वो चबा सकते हो, आप उनको ये थोड़ा सा ऐसे ही मुंह में दे भी सकते हो, क्योंकि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। सो लेट्स डू। इसकी खुशबू इतनी मज़े की, कभी कभी दिल करता है मैं ही खा लूँ। इतना तकरीबन हम इस कपड़े में ले लेंगे, ठीक है ना। चलो मैं ले लूँ इसको। ये हमने इसको ऐसे कर लिया है। देन अब हम इसमें इसको डिप करेंगे, ठीक है ना। इसको 1 मिनट छोड़ेंगे ताकि ये पानी को जब्स करना शुरू करे। ये इसने अपना कलर छोड़ना शुरू कर दिया।
ऐसे ही करते रहेंगे इसको थोड़ा सा, बट डू मेक श्योर कि अपने हाथ अच्छे से साफ़ कर ले। मैंने अपने हाथ अच्छे से धो लिए थे, ठीक है। सफाई निप से मार। ठीक है, ये इस शेप में आ गया। अब मुर्तसिम को पिलाना बहुत मुश्किल है, मैं उसको पिलाते हुए रिकॉर्ड नहीं कर सकती बिकॉज़ वो एक हंगामा मचा देता है। तो लेट्स गो। भाई हमारी चाय भी बन गई है। मुझे डॉक्टर ने कावा पीने को बोला है, बट यू नो ना। तो भाई मुर्तसिम ने दवाई पीने में वो बंदा भाई ऐसा लगता है, मतलब इतना छोटा बच्चा आंसुओं से नहीं होता, लेकिन वो भाई ऐसा रोता है आंसुओं से कि मत पूछो। और मतलब अभी मैं एक बात बताऊँ तो लाइक आहत नहीं है, मतलब वो नहीं होता है बिकॉज ही हैव टू डू वर्क। बहुत मतलब स्टार्टिंग के जैसे तुम सबको पता है, मतलब ये वाइल प्रेगनेंसी लास्ट के जो 2 मंथ थे 8-9, Ahad was there with me all the time. He was with me. We were chatting and मतलब हम लोग जा रहे हैं, घूम रहे हैं, so much fun, so much memories. I know, मुझे पता था, मतलब जाहिर सी बात है बंदा घर तो नहीं बैठ सकता ना, लेकिन लिटरली आई एम अबाउट टू क्राई बिकॉज आहद अभी मतलब ऐसा होता है ना कि मतलब वो काम में होता है, तो अब वो इतना जो उसके सर के ऊपर एक पूरे महीनों का आया हुआ है, तो मतलब उसके पास टाइम नहीं होता। वो रात में लेट आता है अक्सर। ही ट्राई, मतलब वो जाने से पहले मुझे हंसाता है, बीबी से जाने से पहले मुझे बहुत हंसाया। एंड स्टिल वो मुझे वहाँ पे मैसेज कर करके पूछ रहा था, यू ओके मुर्तसिम, ठीक है, स्टे स्ट्रॉन्ग, आई एम सो प्राउड ऑफ यू। एंड उसके ऐसे छोटे छोटे मैसेज बहुत प्यारे लगते हैं मुझे, बट वो नहीं है अब, तो बहुत बुरा भी लगता है। मतलब तुम लोग को पता ही होगा, तुम लोगों को तो सभी पता है। तो अरैन सो गई है, मुर्तसिम भी सो गया है। गाइज इस व्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। आई होप यू गाइज लाइक दिस व्लॉग, और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो जितनी भी रेमेडीज़ हैं वो तुम लोगों के काम आएंगी, बिकॉज़ मुझे पता है बहुत मुश्किल होता है छोटे बच्चों के साथ। आप उनको दवाई खुद से नहीं दे सकते, कभी कभी ऐसा होता है कि डॉक्टर्स की दवाइयों से भी ठीक नहीं हो रहा था। नज़ला एक ऐसी बीमारी है जो मतलब बहुत मुश्किल से ठीक होती है, तो आप लोग ये करें, एंटीबायोटिक से बच्चों को जितना बचाएंगे वो उतना बेटर होगा। और बाकी जल्दी से, अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं करा, जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो। कमेंट में कुछ भी चलेगा, प्लीज़ नॉट, तो कमेंट में कुछ भी चलेगा, हाय हेलो अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, कुछ भी चलेगा। और जल्दी से 10,000 का टारगेट पूरा कर दो, जल्दी से 10,000 सब्सक्राइबर का टारगेट पूरा कर दो। और अगर तुम लोग किसी भी टॉपिक पे ऐसा होता है, अगर तुम लोग की भी कोई रेमेडी है जो तुम लोग अपने बच्चों के साथ कर दो, डू शेयर विद मी। कमेंट सेक्शन में अपने अपने ओपिनियन बताओ और ट्राई करके बताओ कि आप लोगों के बच्चों के ऊपर ये रेमेडी काम करी या नहीं करी। मुर्तसिम तो माशाल्लाह से बहुत बेटर हो गया है, उसकी जो सांस है वो अच्छी खासी खुल गई है। अगर इससे भी ना हो तो एक दूसरी रेमेडी भी वो गाइस विल ट्राई, वो ऑल्सो मैं वो भी शेयर करूँगी इंशाल्लाह जल्दी। तो जल्दी से सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ, व्लॉग को अच्छे से देखो। अल्लाह हाफिज़।